आज हम एक कविता पढ़ते हैं। ये कविता लिखी है नरेंद्र सक्सेना जी ने। कहते हैं कविता कल्पनाओं से भरी होती है और सच से भी भरी होती है। तो ऐसे ही एक सच से, चंबल के सच से हम रूबरू होते हैं। चंबल एक नदी का नाम। दरस करे तो रागी होए, परस करे तो बागी होए। दरस करे तो रागी होए, परस करे तो बागी होए। करे आचमन मूड सिराए, चंबल तो बड़ भागी होए। चंबल तो बड़ भागी होए। ये महाराज रंतिदेव के अग्निहोत्र से काटी गई सहस्त्रों गायों और बछड़ों के बहे खून से नदी। ये वेद व्यास के शांति पर्व से निकली एक अशांत नदी। बेईमान शकुनी ने अपने पासे फेंके यहीं, संपत्ति और सिक्कों के बदले पत्नी हारी गई यहीं। चंबल के तट तीर्थ नहीं है, चंबल के तट तीर्थ नहीं है। प्राचीन सभ्यता का कोई नगर, न मेले पर्व तीज त्योहार, न पूजन हवन न मंत्रोच्चार। चंबल के तट तीर्थ नहीं है। इसके बारे में प्रसिद्ध है कि दरस करे तो रागी होए, परस करे तो बागी होए। करे आचमन मूड सिराए, चंबल तो बड़ भागी होए। गंगा यमुना कृष्णा कावेरी गोमती अलकनंदा, ये तो हैं लड़कियों के नाम, पर चंबल नहीं है किसी लड़की का नाम। जबकि चंबल वो नदी है जो पुराणों में वर्णित अपने स्वरूप को आज तक कर रही है सार्थक। चंबल में पानी नहीं खून बहता है, चंबल में मछलियां नहीं लाशें तैरती हैं। चंबल प्रतिशोध की नदी है। और ऐसी कौन सी लड़की है जो प्रतिशोध और खून से भरी नहीं है, जिसमें लाशें नहीं तैरती। चंबल में भी लाशें तैरती हैं। और इसीलिए शायद सई शिप्रा कालिंदी तो लड़कियों के नाम है, पर चंबल नहीं है किसी लड़की का नाम। और वो नदियां जो स्वर्ग से उतरी थी धरती पर हमें तारने, आज वो खुद अपने तारे जाने के लिए तरस रही हैं। भक्तों के मलमूत्र वमन विष्ठा और बलगम से भरकर वो हो गई है कुंभी पाक। और उसी मलमूत्र वमन और विष्ठा से दिया जा रहा है सूर्य को अर्घ्य। ओम भूर्भुवस्वः तस्य वितुर्वरेण्यम्। देखो कितनी नदियों के तो नाम ही नहीं आए, जो करोड़ों करोड़ नदियां जो सुखा दी गई अपने ही स्रोत पर और रह गई अनाम। याद करो वो नदी जो इतिहास में तो है, भूगोल में नहीं। वो विद्या और बुद्धि की देवी सरस्वती तो शायद शर्म से ही धरती में समा गई। वो गोया अब अपनी कब्र में ही बहती है। चंबल की बेटियों के नाम हुए फूलन देवी, कुसुमा नायन, गुल्लो बेड़न। फूल, कुसुम और गुल। लेकिन फूलों के नाम वाली ये बेटियां फूल नहीं थीं। फूलों को नंगा नहीं किया जाता, झोटा पकड़कर घसीटा नहीं जाता। फूलों को जलती हुई पीड़ियों से दागा नहीं जाता। कोमल अंगों में मिर्ची भरकर कुबुलवाया नहीं जाता कि वो डायन है।
शिशुओं के नर्म कलेजे चाट चाट कर खाती हैं, वही लाती हैं अकाल महामारी दुर्भाग्य, मुकदमे वो ही हरवाती हैं। हाथ डुबोए गए खौलते हुए तेल में, और फपोले पड़ते ही अपराध सिद्ध हो गए। गिद्ध हो गए पंच परमेश्वर और सभी जन, कांकर पाथर चिड़ै कुकुर सब भेड़ हो गए। घास हो गए पेड़ हो गए। फूलों के मुंह से निकली कुछ बुदबुद पर चिल्लाया ओझा, लो सुन लो इसने स्वयं कबूला अपना डायन होना। अब ये मेरे हाथों मुक्ति चाहती है। 14 की या 15 की जब गुल्लो ने देखा कि पूरी पंचायत हत्यारी है और अगली उसकी बारी है, तो जान बचाकर भागी। कुछ कहते गुल्लो नागिन थी, कुछ कहते नाचने वाली बैरागिन थी। कैसी दागी कैसी भागी। कहते हैं डाकू लाखन ने पीछे से और पुलिस ने उसके सीने पर गोली दागी। उस पर ना कोई लेख, न अभिलेखों में उल्लेख। पुलिस का कहना है किंवदंती है, लेकिन आज भी उस नदी से राही बचते हैं। कहते हैं हर रात वहां गुल्लों के घुंघरू बजते हैं। कहते हैं इन फूलों ने अपनी पनहियों में भरकर पेशाब पिलाया अपने बलात्कारियों को, और पेड़ों से बांधकर उनके प्रजनन अंगों के चितरे चितरे उड़ा दिए। फूल कैसे हुए पत्थर और पत्थर कैसे हुए रेत। ये फूलों के रेत हो जाने की कथा है। ये फूलों के खेत हो जाने की कथा है। ये फूलों के प्रेत हो जाने की कथा है। चंबल का स्रोत खोजने मत जाना। चंबल का स्रोत खोजने मत जाना। स्रोत खोजते खोजते कहीं तुम अपने घर तक ही ना पहुंच जाओ और देखो कि चंबल वहीं से निकल रही है, निकल चुकी है, या बस निकलने वाली है। एक शाम जब गायें खूंटों की तरफ, बकरियां बाड़ों की तरफ और मुर्गियां दड़बों की तरफ हाँकी जा रही थी, तो 3 बहनें निकली घर के बाहर तालाब में डूबने। बड़की बोली, पहले मैं डूबूंगी, क्योंकि छुटकी को डूबता हुआ देख नहीं पाऊंगी। छुटकी बोली, जीजी तुम नहीं रहोगी तो मुझे अकेले डूबने में कितना डर लगेगा। मजली ने छुटकी को चिपटा लिया और बोली, हम तीनों बहनें एक साथ डूबेंगी। छुटकी बोली, मजली जब तेरी कमर तक पानी आएगा तो मेरे सिर तक आ जाएगा, एक साथ कैसे डूबेंगे। मजली की आंखों में आंसू थे। छुटकी बोली, तुम्हें तो तैरना आता है, तुम कैसे डूबोगी। मैं गले में पत्थर बांध लूंगी, लेकिन रस्सी तो हम लाए नहीं। मैं चुन्नी से बांध लूंगी पत्थर। चुन्नी हट जाएगी तो तुम्हें शर्म नहीं आएगी। नहीं, मछली बोली, लाशों को शर्म नहीं आती,